दोस्तों ये भाई साहब आज ऐसी कोई चीज बनाने वाले हैं जो अगर आपने देख ली तो आपको काफी मजा आ जाएगा, तो प्लीज इस वीडियो को और अंत तक देखिए। ये जो चीज बना रहे हैं वह चॉकलेट फ्लेवर की बना रहे हैं। देखने में तो बहुत टेस्टी लग रही है चॉकलेट, पर यह चॉकलेट से ऐसा क्या बना रहे हैं ये भाई देखते हैं। और दोस्तों जो कोई भी हमारी वीडियो को लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसे कल शाम तक एक गुड न्यूज मिलेगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे, लाइक कर दे। दोस्तों इसने तो चॉकलेट से एक जानवर और उसका बच्चा बना दिया। इस भाई की कलाकारी के लिए एक लाइक जरूर कर देना, और जो कोई भी लाइक कर रहा है मैं उसके लिए दुआ करूंगी उसका कल का दिन अच्छा जाए।